आखिर ये आईएसएस ग्रेविटी की वजह से धरती पर क्यों नहीं गिरता है? दरअसल यहाँ पर दो तरह के फोर्स काम करते हैं, जिसमें सबसे पहला है ग्रेविटेशनल फोर्स। ये फोर्स आईएसएस को धरती की ओर खींचता है, लेकिन आईएसएस फिर भी धरती पर क्यों नहीं गिरता है? दरअसल ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये जो आईएसएस है वह अंतरिक्ष में करीब 7,700 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से पृथ्वी का चक्कर लगाता है, और इसके इतनी तेज रफ्तार के कारण से ही इससे काफी अधिक मात्रा में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जनरेट होता है, जो पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स को बैलेंस कर देता है, और इसी कारण से ही आईएसएस धरती पर गिरता नहीं है।